अद्रिता प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। अद्रिता कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। अद्रिता समवन इज़ कॉलिंग यू। अद्रिता जी प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है अदील और मैं लिख रहा हूँ अद्रिता नाम की रिंगटोन। अद्रिता आपको रिंगटोन कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप अभी अपने नाम की रिंगटोन बनवाना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें F9 रिंगटोन को, और साथ वाले घंटी वाले बटन पर ज़रूर क्लिक कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आके आपके तक नोटिफिकेशन मिलती